वो नहीं देता रोटी? नहीं वो अलग है सर, वो अलग रहता है, उसकी वाइफ के साथ यही रहता है, ये एक ही है बस, ये है। तो फिर मैं इसको भाई इसकी कंडीशन, चलो उनकी वजह से ये कर रहा है तो चलो इसको तुम्हें लेके आओ। एक को वो करा के ठीक करा के भेजा था मैंने, आपके पास लाया था ना उसको, वो आगे लड़के, इसको भी लेके आओ। अपनी रिश्तेदारी? रिश्तेदारी है। अस्थमा है फादर को, और मदर को? मदर को बिल्कुल कुछ भी नहीं। मदर को कुछ नहीं। भाई को? भाई भाभी नहीं सर। अनमेरिड हो? मैं तो अनमेरिड हूँ। जुकाम हो जाती है, फिर पूरा सब रोग हो जाते हैं, फिर ब्लीडिंग होती है, इलाज लेते हैं, पूरा सही नहीं होता, 6-7 महीने सही रहता है, फिर हो जाता है। जड़ से कभी इलाज नहीं हुआ। सांस की दिक्कत है, बचपन की गलतियों के कारण महीने में 5-6 बार नाइट फॉल हो जाता है, जिससे ताकत नहीं रहती। हाँ, महीने में 15 दिन हाँ सर। खत्म हो जाती है, हट्टा कट्टा हूँ, अंदर से खाली पड़ा हूँ, और वजह में समझ में आई तब से। मैं इनको इतना कह के लाया हूँ सर कि 1 कोर्स 2 कोर्स से तुम्हें आराम नहीं मिलेगा, 6-7 कोर्स तुम्हें रेगुलर लेना पड़ेगा, तभी ही ठीक होगे। तभी मैं विश्वास करके आपके पास लेके आया, यही बोला है मैंने। सर मैं कोर्स पूरा लूँगा सर। मतलब नहीं सर, मुझे आपके पास आस है मेरी, कोर्स पूरा लूँगा सर। तो आपकी आस क्यों है मेरे पास? सर हमारा आयुर्वेदिक है ना सर, आयुर्वेदिक में सर भाई मेरे से तुमने पहले दवाई ली नहीं? नहीं ली। किससे खानी है सुन के आ गए तुम मेरे पास, तो फिर आज क्यों लगा रखी है? किससे नहीं, वो सर वो मतलब हमारे वो, ये हर किसी को बोलते हो ना तुम, तो ये तो डॉक्टर के पास हर किसी को बोलते हो तुम, डॉक्टर तो तुम्हें नाम सुन के ऐसा लगता नहीं है। वो सर मतलब आयुर्वेदिक सर, मतलब आप ही तो सर, पहले मैं अंग्रेजी लेते थे तो सर आयुर्वेदिक से फर्स्ट बार मिल ले रहा हूँ। अच्छा, ली नहीं है बेटा का? आज से नहीं ली आपसे मैंने, मैं अंग्रेजी वो आते थे, अंग्रेजी मेडिसिन वो लेता था, आयुर्वेदिक पहली बार कोर्स में ले रहा हूँ। ले रहा हूँ, ठीक है। और क्या व्याधि है बॉडी में? और सर बॉडी में सर मेरे यहाँ पे मतलब ऐसे करता है धक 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 धक, ये मतलब इस जगह तो इधर का मेरा फेफड़ा सर बिल्कुल ही खाली है। इधर फेफड़ा में सर ब्लडिंग कुछ भी नहीं है, बस ये दिख रहा है बस फेफड़ा है, बिल्कुल लंग्स है नहीं है इस तरह। तो ये फड़फड़ाता है इधर, ये दग दग करता है, क्या करता है कैसे? थ्रोगी। फिर क्या करते हो? सर मैं इस तरह में होता नहीं सर, मैं क्यों? सर ये मतलब ये ऐसे हो गया ना सर, ये क्या बोलते हैं बैठ गया सर, ये क्या हो गया? मतलब ये चिपक गया ऐसे हो गया, मतलब खोलो टी शर्ट। टेढ़ा हो गया। लंग्स नहीं एक तरफ से, हाँ दिखाओ। एक ही है। सर ये ऐसे हो गया, क्या क्या हो टेढ़ा रहा हो है? गया सर। कौन बोला? हो गया सर, सर मैं होता हूँ ना तो ये नहीं, क्या टेढ़ा हो रहा है? सही वाला लंग्स। अरे भैया, लंग खराब हो गया तो तुम्हें थोड़ी पता चलेगा, लंग तो अंदर है। वो सर मेरे जैसे आवाज़ नहीं थी सर। वो सब तो मैं लिख रहा हूँ, लेकिन तुम्हें क्या छोटा हो गया क्या बड़ा हो गया देखो। सर मतलब मैं इस करोड़ से होता हूँ ना, दिखने में तो कुछ नहीं है, देखने में तो सही है। तुम्हें ही लग रहा है, हमें तो कुछ नहीं लग रहा है। तुम्हें लग रहा है क्या भैया? खड़े हो जाओ, हटाओ उसको, टी शर्ट को हटाओ, ये जैकेट हटाओ, पहले हटाओ टी शर्ट, स्वेटर खोलो, एक बार देख लेता हूँ तुम्हारा प्रॉपर्टी क्या सिस्टम है। हाँ सर ये हाँ, बताओ कहाँ टेढ़ा है, क्या टेढ़ा है? तो हाँ, क्या टेढ़ा है भैया? सही एकदम छोटा है और जैसे कुछ ऐसे बड़ा था। मुझे दिखाओ तो, मेरे को तो दिखाओ, आप खुद ही देखो, ऐसे नहीं, सर वैसे मेरी तरफ देखो। बोलता ना सर। हाँ, क्या टेढ़ा है क्या छोटा है? इधर से तो छोटा है, सर अक्सर में भी आता था ऐसे। इधर से छोटा ऐसा लग रहा है ना, हाँ इधर छोटा है और इधर से बड़ा है, और क्या है? खाली कहाँ पड़ा है? ये वाला खाली इधर से ऐसे करता था। खाली भी है क्या? अंदर लंग नहीं है तो खाली होगी ना जगह तो। है ना। मेरे को क्या होता है उनको बता सर को। ये देखो, आँख में क्या दिक्कत है तुम्हारे? सर आँख में सर मतलब ये क्या बोलते हैं, देखने में थोड़ी रहना कपड़े कुछ नहीं, बड़ा खाली है, इधर से छोटा है, ऊंचा है। क्या बोला भैया, इधर से क्या है? सर ऊंचा मतलब ऊंचा है, इधर से कमजोर है।
सर आप अक्सर ठीक होंगे सब देखूंगा अभी रिपोर्ट, तो बैठो तो सही है, एक्सरे कौन वगैरह। देखते सर? अच्छा, तो ये आपके लेफ्ट साइड की करवट लेता हूँ तो धक धक होती है ना? डॉक्टर सर वो तो हमेशा होता है सर। अच्छा, अभी भी हो रहा है? कौन सी तो देख आप हाथ लगे दे उसे तो इधर तो दिल है ना, सबके होता है। मेरी भी होता है यहाँ पर। हाँ दिल है, सबके होता है दिल दर्द। अब तुम्हें पता वो बंद चल- हो जाएगा तो तू बंद हो जाएगा। अच्छा, तो तुम्हें ऐसा लगता है अब नॉर्मल है ना? हाँ कि कुछ पता चलता है तुम्हारे को? तुम्हारी कुछ हो मैं, हमें पता नहीं चलता, दिल धड़कता है, तुम्हें पता चलता है ना? हाँ ये सब रहता है कर रहा है। ठीक, ठीक है, कोई बात नहीं, पहन लो कपड़े तो पहनो, फिर सर्दी लग जाएगी। ठीक है। और बताओ भैया, क्या इधर फेफड़ा खड़ी है, धक धक करता है, ये सोने का क्या सिस्टम बता रहे थे? सर मैं इस करोड़ पर नहीं सो पाता सर। अच्छा, कैन नॉट लाइंग ऑन लेफ्ट साइड। सर स्टार्टिंग में क्या हुआ, जब मेरे ब्लीडिंग होती थी ना तो मैं मतलब इसी करोड़ में होता था मैं ज़्यादा अधिकतर मतलब इसी करोड़ पे। तो सर मैं जब से सर मेरे करोड़ में क्या बोलते हैं सर वो, कमजोर हो गए। हाँ कमजोर से हो गई इसी वाले। और बोलो, और क्या दिक्कत है भैया? आँख की क्या बता रहे थे? सर आँख से सर दूर का नहीं दिखा सर। कब से? सर ये कम से कम 2022 से सर। अभी हाँ 3 साल ही हुआ है अभी तो। हाँ फिर क्या किया इसके लिए? सर वो चश्मा से मतलब हलवाया था बस। दिखाया नहीं डॉक्टर को? क्या था, क्या बोला? कुछ नहीं बोला, बस ये अपने चश्मा से बना दिया और एक मेडिसिन दी थी मतलब आँख वाली। भाई कोई जिक्र तो किया होगा भाई, बीमारी क्या है तुम्हें, क्या तो नहीं बताया? ऐसे नहीं बताया, मैं नहीं बताया। अच्छा, तो ये कितने हैं? बस ऐसा दिखता सर। कितने हैं? दो ये चश्मा बंद करो, आँख बंद करो, ये वाली हाथ लगाओ इसको। हाँ बताओ कितने हैं? 4 सर। और अब? 5 और अब? 2 अब 2 3 है ना? पैन नहीं दिख रहा है? अब टेंशन मत 3 सर। मुझे जैसे मतलब ये और मतलब कुछ अभी आप लिख रहे हैं नंबर वगैरह ये लिख लीजिए। नहीं दिख रहे हैं? अच्छा ठीक है, और छोड़ो उसको, और बताओ और क्या व्याधि है? वो सर एक कमजोरी हो रही है शरीर के अंदर। कमजोरी क्या है भैया? जैसे बस चलता पड़ता हूँ तो सर थकावट आ जाती है। और इसी को बोल रहे हैं कमजोरी? चलने फिरने से थकावट हो रही है वही कमजोरी है क्या? हाँ। या सेक्सुअल कमजोरी है? लिंग विंग में तनाव वनाव तो है? सर वो पहले दिक्कत आ गई थी सर बीच के अंदर। सर पहले क्या हुआ, बीज क्या होता है भैया? सर सॉरी सर बीच में सर वो क्या हुआ 2000 अपने सर अभी 2000 क्या बोलते 24 में सर थोड़ी सी मतलब ठीक हो गया था। 24 से पहले सर मतलब 2-3 साल सर मतलब ऐसे हो गया था कि लंग्स पे उसके अंदर तनाव नहीं आता था। इसने बीच में मुझे जब वैक्सीन के लिए ये लेके गया ना, उससे पहले इसने मेरे को एक दिन बोला कि मेरे को खांसी आ रही है, खूब ब्लीडिंग आ रहा है श्याम सुंदर, मैं ज़िंदगी से हार गया, मैं सुसाइड कर लेगा, मेरे पास और कोई सोल्यूशन नहीं बचा है। तो मैंने इसको समझाया कि तू पागल है, तू उनका घर वालों का कौन सहारा बनेगा, रुक मैं आ रहा हूँ, तुझे दिखा के लाऊंगा, डॉक्टर से बात करके बनाएंगे। तो
फिर मैं उसको लेके गया कि अभी तो इमरजेंसी ट्रीटमेंट करवाते हैं। तो इसका फिर वो वैक्सीन लगने के बाद इसका वो अभी की बात है? अभी हाँ साल में अभी पहले, अगस्त अभी अगस्त के टाइम में। फिर उस टाइम तो इसकी अगस्त। ब्लीडिंग हाँ रुक गई। फिर मैंने इसको बोला कि तू थोड़ा सा 2-4 महीने रुक जा, थोड़ा खाने पीने में परहेज कर, मास्क लगा के रहे, काम पे जाए तो टावल वावल लगा के जा, और चिकट विकट भी इसका सब कुछ मैंने बोल रहा कि तू काशी होती है तेरे को बंद कर, जैसे ही तेरे को टाइम मिलता है मुझे बता, मैं सर को पास तेरे को लेके चलूँगा। तो आज ही छुट्टी थी तो इसने मेरे को बोला, फिर सुबह ही आ गया ये। फिर तो मैं- तुम मरे क्यों नहीं? सर मरा नहीं ना, ये तो सर हाँ, अधूरा हो गया, अधूरा। अधूरा हो गया। हाँ क्या अधूरा, मेरे को समझाओ। सर, मतलब अधमरा हो गया सर। अधूरा बोल रहे हो? अब सर मैं मर रहा और हम अच्छे से नहीं। तुम मर जाओ ना, मरने के तो इतने 100 रास्ते हैं। अच्छा, किस रास्ते से मरना चाह रहे थे उस समय? वो सर हमारे पास में, मतलब क्या बोलते हैं, रेलवे स्टेशन में सर। ट्रेन से? हाँ सर। ट्रेन से। तो सर हमारे ऐसी स्थिति आ गई थी सर, बिल्डिंग ऊपरी नहीं थी, तो सर उसमें इंसान क्या। हाँ सही, मर जाओ फिर तो, बिल्डिंग नहीं रुकती तो मर जाना चाहिए। और सर बताओ कि मेरे अलावा सर मेरे भाई, सर मैं अकेला हूँ सर, सर मेरा सारा कोई नहीं सर, भाई भी नहीं सर। बताओ क्या अपना करो उस टाइम। पिताजी तो है? पिताजी सर बिल्कुल ही बूढ़े हुए सर, ना तो उठने की ना तो उठ सकते ना बैठ सकते। अच्छा, तो उनसे पहले मरना चाह रहे थे तो? हाँ सर। और फिर मम्मी? मम्मी भी सर बूढ़े बूढ़े। तो बूढ़े बूढ़े कैसे हो मम्मी गए? पापा ने सर मेरा इलाज करवा लिया, लेकिन इलाज तो कुछ भी इलाज नहीं हो पा रहा। पैसे लगवा लिए उन्होंने, अब वो खाली बैठे, उनके पास कुछ भी नहीं पैसा से कि जो वो लगा सके। अब सर मैं खुद क्या बोलते हैं, फैक्ट्री में जॉब करता हूँ मैं, क्या? अमेरिकी में। अच्छा, तो सर कैमरा बन रहा है जहाँ? हाँ सर, तो वहाँ जॉब करता हूँ, जो मिलता है पेमेंट, उससे सर अपना इलाज, अपना परिवार का पालन पोषण करता हूँ। अच्छा, तो क्या तनख्वाह मिल रही वहाँ? सर वहाँ पे सर 11,000 रुपये। अच्छा, और 11,000। अच्छा, वहाँ तो खर्चे भी नहीं है ना ज़्यादा, खेती बाड़ी है ही। सर मम्मी पापा सर उनके खर्चा करूँगा, हम पापा सर मम्मी पापा और तुम 3 जन रहते हो अभी साथ? मेरे साथ में, तो मतलब उनका भी तो खर्चा वगैरह, हर बीमारी वगैरह सब। खेती बाड़ी भी तो है? सर हमारी खेती बाड़ी में। हैं? तो फिर वहाँ क्यों रह रहे हो तुम 11,000 में? यहाँ 15,000 मिल जाएंगे ना जयपुर में तो। सर वहाँ पे हमारा मकान है सर। हाँ, फिर यहाँ किराया लग जाएगा, बात वही है। क्यों भाई, 11,000 में अगर काम चल रहा है तुम्हारा, तो यहाँ तो 15 मिल जाएंगे ना। वहीं है फैक्ट्री? हाँ वहीं पे ही पास में ही, आधे किलोमीटर। तो तुम 11,000 में क्यों अटके हुए हो, पूछ रहा हूँ। मतलब सही लग रहा है तुम्हारे को पेमेंट, काम ऐसा ही है? तो सर मेरे से मतलब कुछ हार्ड काम नहीं होता सर। हाँ। इसलिए सर मैं क्या काम करते हो वहाँ पे? सर वहाँ पे कैमरे का वो होता सर, प्रिंटिंग वो करता हूँ सर मैं, प्रिंटिंग मतलब छपाई वगैरह करता हूँ। क्या टाइम है? 9 से 6। ठीक, और बोलो भैया, क्या क्या विषय? और सर ये सर मैं दूध पीने से ना सर, मतलब